हेलो फ्रेंड्स, जय जगन्नाथ। वेलकम टू माय कुकिंग चैनल विलेज मदर रेसिपी। एबी जेहेतु शीत ऋतु चली घर घरे छोट ठू आरंभ करके बड़ पर्यंत समस्त को थंडा ज्वर काश। तो ये थंडा ज्वर काशर उपचार पाई मु आपण मानन पाई गोटे बहुत बढ़िया रेसिपीटे नहीं आसी। चलतु स्टार्ट करवा। एठी मु किछि पान मधुरी नहीं, छोट छोट 2 खंड डालचीनी नहीं, 4-5टी लवंग नहीं, छोट अदा खंडटे नहीं, 2टा अलैच नहीं, ता सहित 8-10टी तुलसी पत्र नहीं। एसबू को मु कुटना साहाय्य भल भाव में कुटी नहीं। तापर एसबू को मु फुटुथिबा पानी रे पकई भल भाव फुटेबा छाड़ी देछि। ताको भल भाव गोलई नेली। गोलई नहीं सारा पर से सब भलसे टिके फुटी आसला पर तापर मु अल्प टिके हळदी पकईछि, छोट खंड टिके गुड़ पकईछि। तापर ए सब को भल भाव गोलई ने जतिकी पानी नहीं थी ताहा फुटी फुटी अधा हो गला पर सही टाइम रे ही गैस को ऑफ कर देबे। एबे हमर काढ़ा पूरा रेडी हो जाइछि। ठंडा ज्वर काश सबु पई काढ़ा बहुत उपकारी। जदि प्रतिदिन सकाळू आपण ए काढ़ा को बनै कि पिउचंती तो आपण को चाहार आवश्यकता जमारू भी पड़िबनी। जदि आपण मोर वीडियो भल लागथो त निश्चय लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करबा को जमारू भी भूलिबे। रहउछि नमस्कार।